हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है कि मतलब आप लोग साउंड इफेक्ट किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हो, वो भी नो कॉपीराइट। आपने अक्सर देखा होगा काफ़ी सारे यूट्यूबर्स की वीडियो में कोई भी टेक्स्ट आता है तो वहाँ पर वो साउंड इफेक्ट लगा देते हैं, कोई भी फ़ोटो ऐड करते हैं तो वहाँ पर वो साउंड इफेक्ट लगा देते हैं, कुछ भी अपनी वीडियो में इफेक्ट लगाते हैं तो वहाँ पर वो साउंड इफेक्ट लगा देते हैं। तो साउंड इफेक्ट काफ़ी टाइप के होते हैं और आपको यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि अगर आप लोग कॉपीराइट साउंड इफेक्ट अपनी वीडियो में यूज करोगे तो आपकी वीडियो में कॉपीराइट क्लेम या फिर आपके चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकता है। तो इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है कि आप लोग किस तरीके से नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री। और यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर मैं आपको एक साउंड इफेक्ट नहीं दूंगा, यहाँ पर इस वीडियो में आपको काफ़ी टाइप के साउंड इफेक्ट मिलेंगे। आपको इन साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना है, मतलब कि काफ़ी बेहतरीन साउंड इफेक्ट आपको इस वीडियो में दिखने वाले हैं। और मैं आपको यहाँ पर एक बात बताऊँ, यहाँ पर जो फिल्मों में कोई भी हुक ऐड किया जाता है साउंड इफेक्ट का, भाई किसी भी मूवीज में साउंड इफेक्ट यूज किए जाते हैं, सारे साउंड इफेक्ट आपको इस वीडियो में पता चलेंगे। सभी साउंड इफेक्ट नो कॉपीराइट हैं, कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका चैनल बिल्कुल सेफ रहेगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आप सभी भाइयों से एक ही रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको आगे भी ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Game over. A few moments later. यहाँ पर गाइस आपको कुछ यही साउंड इफेक्ट बताने थे। जो भी साउंड इफेक्ट थे आपने पूरा लाइव सुन लिया होगा। और इस वीडियो से अगर कुछ सीखने के लिए मिला हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए मेरे भाई, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ऐसे ही आगे भी नॉलेजेबल वीडियो आप लोग देखना पसंद करते हो
तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इस चैनल पर जेन्युइन कंटेंट हमेशा मिलता रहेगा।